वाह बच्चों देखो कितना सारा हमारे पास खिलौना है। वाह वाह बच्चों देखो ये कि सब कितना रोड पे जाम लगा हुआ है। देखो मेट्रो ट्रेन देखो बच्चों। वाह लग रहा है कल बुन्नी नहीं पड़ी थी क्या। ओ हल्क भाई ये भैया तुम लोग को जाम क्यों लगा। भैया हल्क भाई तो हमें फंस के रखा है, हमें छोड़ नहीं रहा है, रोड पे जाम लगाया है। वाह वेरी नाइस। देखो बच्चों को तो हल्क जाम कर दिया है। ये हल्क क्यों नहीं इन लोगों को जाने दे रहा है। भैया हल्क पागल हो गया। वहाँ चलो इसको। ये रोहित भाई तू हल्क क्यों नहीं समझा रहे हो। हल्क भैया हम बहुत समझा दिए हैं। अब सीएनजी वाला हम बंदूक लाए इसको मार के बेहोश कर देते हैं। चलो दोस्तों देखो बच्चों आप लोग का रोज जाम करना। हाँ भैया क्या बेटी तुमको कोचिंग जाना है, ठीक है चलो मार के कोचिंग भेज देते हैं। तुम लोग को रास्ता अब क्लियर कर दे रहे हैं। वहाँ भेजना आई चलो बच्चों। इसका इसका वो देखो हल्क तो मर गया। थैंक यू रोहित भाई तुम्हारे बंदूक काम कर दिया। आप बच्चों के लिए चलो बच्चों अब तुम लोग चले जाओ। देखो हल्क तो जान देखो हल्क बेहोश हो गया, तुम चले जाओ, तुम चलो जाओ। वाह देखो ये भाई तुमको कहाँ जाना है। भैया हमें मामा कहीं घूमने जाना है। चलो तुम भी चले जाओ अपने मामा कहीं, चलो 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 चलो। वाह वेरी नाइस। देखो वो रेसिंग कार देखो कितना प्यारा रेसिंग कार है। वाह देखो चलो बच्चों रेसिंग कार भी चले जाओ, तुम तो उनसे जाओगे एकदम रेसिंग कार में। वाह देखो कितनी प्यारी गुड़िया। ये जेसीबी भैया क्यों गुड़िया को लाद के लेके जा रहे हो। भैया इसकी तबीयत खराब है, इसके पास कोई गाड़ी नहीं था इसलिए रास्ता में हमें रुकवाया था, हम इसीलिए लेके जा रहे हैं। चले जाओ हॉस्पिटल इसका इलाज करवा। देखो बच्चों वो देखो ना आजकल बाढ़ आई थी, देखो बुन्नी में सब गाड़ी वाड़ी भीज उज गए हैं। देखो कितना प्यारा सा गाड़ी वाड़ी है। देखो आईने कार चलो इसको पहले सही कर देते हैं। देखो कितना प्यारा गाड़ी है। वहाँ देखो बच्चे बच्चे भी बुन्नी में भीज गए थे क्या रात को इसी। वहाँ देखो बेबी कितना प्यारा बेबी है। वाह ये क्या है, ये लग रहा है हमें कौन चीज़ है डोरीमैन। वाह बच्चों वाह देखो ये क्या चीज़ है परी। वाह परी आ गई। वाह देखो परी का भाई, वाह देखो परी का भाई। वाह वो नाई देखो ये भी गिर गया था का। वाह जेसीबी कितना प्यारा जेसीबी है बच्चों। वीडियो को लाइक करो। वाह हेलीकॉप्टर देखो बच्चों कितना प्यारा हेलीकॉप्टर है। वाह देखो ओहो तहते पे तो मुर्गी लदी हुई, कितनी बड़ी मुर्गी है। देखो बच्चों वीडियो को लाइक करो। वाह देखो मेट्रो ट्रेन कितनी बड़ी मेट्रो ट्रेन है। देखो बच्चों कितनी बड़ी मेट्रो ट्रेन है। वीडियो को लाइक करो बच्चों। देखो कितना सारा खिलौना है।